फोन निघत आहे. सही मिल गया यार. मेरे लिए चाहिए तो इसलिए ले रहा था. मेरा मन लगा मैं करके इसका फायदा ना दूसरा से करना. मैं मेरे एलसीडी और उसमें बात किया.
हाँ ऐसे ही यहाँ किसने तोड़ दी? तो तूने गाने तेरी नहीं लगती मेरे मैंने साथ। क्या किया? शाम को तीसरा भी आया। अब यहाँ पे तोड़ना, शीशे तो कम से कम यहाँ पड़े। ठीक है शीशे तो मुझे मिल चुके थे। चलो तुझे तो छोड़े ना, हाफिज भी आपको पता नहीं है। मैंने कहा ये पैंट ना किसी ने यहाँ तोड़ के ना शीशे यहाँ से उठाए हैं फिर। गाली भी पता नहीं। भाई अच्छा है